तो भाई आज सुबह आ जाता है वन प्लस का फ़ोन, फास्ट चार्जिंग नहीं लेता। तो भाई हम इसका जैक क्लीन करते हैं तो फास्ट चार्जिंग लेने लगता है। सुबह सुबह यही फ़ोन आता है। तो भाई फिर आ जाता है नथिंग फ़ोन 1, हम इसका ओरिजिनल बैक कैमरा पूरा सेट डालते हैं। फिर आ जाता है सैमसंग A10s, ये डिस्प्ले के लिए आता है, हम इसकी चेंज कर देते हैं डिस्प्ले। फिर आ जाता है सैमसंग A14 5G, तो भाई हम इसमें भी डिस्प्ले डालते हैं। तो भाई हम जो भी कोई भी स्पेयर पार्ट हो, कैमरा हो, डिस्प्ले हो, चार्जिंग फ्लैक्स वगैरह, हम सब होलसेल रेट पे डालते हैं। तो भाई हमसे कमेंट करके प्राइस पूछ सकते हैं।